यूट्यूब चैनल। आज अंकित भैया और निक्की भैया लोग आ रहे हैं बाइक लेके, तो जाते हैं अभिषेक के घर, उन लोग वहीं मिलेंगे। तो चलिए गाइस मिलते हैं वहीं पर। तो गाइस आप देख सकते हैं बहुत दूर दूर से लोग आए हैं मिलने। हम अब देख सकते हैं कि वीआईपी गाड़ियाँ लेके आए हैं मिलने के लिए हमसे। देख सकते हैं अंकित ब्लॉगर है। थैंक यू। इनका चैनल है, मैं लिंक डाल दूंगा आपको नीचे। JR15 में देख सकते हैं। निक्की भैया डर भाग रहे हैं निक्की भैया। अब देख सकते हैं निक्की भैया NS रखेंगे। तो आज वीडियो इसी में हैगी, R15 वर्सेस NS। कट मिलते हैं। ദിനം ദിനം നാനും വിഴുന്തേനെ നിലവേ ഉന്നിഴലിനൈ തുടർന്നിട നാനും വിഴുന്തേനെ ஏன் என்னை பிரிந்தாய் உயிரே உயிரே காதலை எரித்தாய் என் அழகே ஏன் என்னை பிரிந்தாய் உயிரே உயிரே Rolling like a big shot, Chevy tuned up like a NASCAR pit stop. Got the fresh paint job, fresh inside. With the outside rain, with the trunk wide. On the wheels with it, do it ride good. Big back, right hand on the palm move. Green on the inside, green on the outside. Ice cream, ice cream. आ रहे हैं, देख सकते हैं बहुत गाड़ी रपेट रहे हैं साले। देख सकते हैं वो जा रहे हैं। Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga. Gigante. Let me take it to the zoo. Zoo, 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 zoo. Seré tu pantera negra. Look at you. रास्ते में आएंगे, देख सकते हैं आप। और आधे रास्ते में मिलेंगे आपको आगे, क्योंकि गाड़ी इन लोग बहुत तेज चला रही हैं। गाड़ी R1 में अंकित भैया तो बहुत ही तेज भगा रहे हैं। आप देख सकते हैं अंकित भैया और ये बहुत तेज गाड़ी चला रहे हैं इन लोग, गांड फाड़। और यहाँ रेस चल रही है कि यहाँ हमारी तो फट गई है कि आंसू बहुत आ रहे हैं। और NS साहब तो मिलते हैं आगे। ड्रैग रेस के रहे अंकित भैया, आपको अंकित भैया के चैनल में मिलेगा ड्रैग रेस। तो लिंक अंकित भैया का मैं दे दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो चेक कर लेना। अंकित भैया को भी सपोर्ट करें बहुत ज़्यादा। ठीक है गाइस, मिलते हैं। Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find a light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus.
रुके, पानी वानी पी रहे हैं थोड़ा, देख सकते हैं, देख सकते हैं आप। दिखाता हूँ मैं गाड़ियाँ। ये अंकित मामू को तो ये बहुत शर्मीले लौंडे हैं। ये हैं शर्मीले लौंडे जो गाड़ी की व्हीली मार रहे थे, लेकिन व्हीली नहीं लग पाई। देख सकते हैं, तगड़े दिख रहे हैं। चलो ठीक है गाइस, आगे मिलते हैं। I'm out of my head, out of my mind, why? If you let me, I'll be out of my dress and into your arms tonight. Yeah, I'm lost without it. Feels like I'm always waiting. I need you to come get me out of my head and into your arms tonight, tonight. Yeah. I don't mean to make you wait, just the pressure's been getting heavy. I know if I fuck us up. गाइस आप देख सकते हैं, जो अंकित भैया की गाड़ी है की, देख सकते हैं इसमें एग्जॉस्ट लगाएगा। आप लगवाएं तो मामू लोग आपको पकड़ सकते हैं, इसलिए साउंड सुना दें अपन। हाँ, थोड़ा न्यूट्रल करके अभी से भाई थोड़ा साउंड सुना दें। इसका साउंड सुना दे थोड़ा पब्लिक को। बहुत लाउड है कि गाड़ी, कान फट गए हैं। और अब एनएस भी है, थोड़ा एनएस का साउंड भी सुना देते हैं आपको। थोड़ा फटा सा है, इसका थोड़ा सही है साउंड, चलाने के लिए थोड़ा सही। इन लोग की बात देख सकते, आप ले सकते, एग्जॉस्ट लगवाना तो आप एग्जॉस्ट लगवा सकते हैं, नॉर्मल चलाना तो नॉर्मल चला सकते हैं, आपको कोई कुछ नहीं कहेगा। लेकिन मामू लोग आपको पकड़ सकते हैं R15 में एग्जॉस्ट लगाए, क्योंकि उसमें। तो चलो ठीक है गाइस, मिलते हैं। अंकित ब्रो इधर है, निकी ये जहाँ है। तो आपको वीडियो कैसी लगी, लाइक एंड कमेंट एंड शेयर जरूर करें। ठीक है गाइस, मिलते हैं फिर, टाटा बाय बाय।